आज मैं गोलगप्पा चैलेंज लेके आई हूँ। आज मैं अपने हबी के साथ। तो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ लिया है 25 गोलगप्पा अपने लिए और 25 गोलगप्पा इनके लिए। तो कौन पहले खाएगा? तो शुरू करते हैं। जल्दी खा जाओ। टेस्टी बहुत बना है। विनर तो मैं ही होंगी। आराम से। मेरा रह गया। मेरी तो हालत खराब हो गई।
हम्म हम्म। हमने जीत गए। बोला। तो मैं जीत गई हूँ। मैं हार गई। मेरे में 9 फुचका बच गया है। ये भी पूरा कर दो। ये मेरा भी खत्म करेंगे। मेरे से तो बस इतना ही खाया गया। हम तो पूरा खा लिए। ये मेरा भी खत्म करेंगे। तो आप सबको हमारा वीडियो कैसा लगा? तो चलिए अब अगले वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय, सी यू।